मैं उनकी बारगाह में हाजिर हुआ और मैं दस्त गुजार हुआ। मैंने कहा हजरत, मेरा
سردار شریف کی مذہب ہے اور ڈیرہ شریف کے شیخ الحدیث کا خطاب ہے وہ آپ تشریف لے آئے، وہ تشریف لے آئے مہربانی ان کی، گھر میں بیٹھے، پھر اس کے بعد ہم مذہب میں لے چلے گئے۔ بڑی تیز بارش تھی اور یہ میری آنکھوں کا مشاہدہ ہے، یہ عبد الجبار بھائی کھڑے ہیں، یہ بھی ان کے ساتھ ہی تھے۔ اللہ آپ کا بھلا کرے کہ جب محفل کا اختتام ہو گیا، اور آپ کو پتہ ہے کہ جب ایک خطیب اور ایک قاری اور ناظم جب جانے لگتا ہے تو بانی محفل سے کہتا ہے کہ اب مجھے اجازت ہے، تو اس اجازت کا معنی آپ بخوبی سمجھ گئے ہوں گے کہ اس اجازت کا کیا معنی ہوتا ہے۔ تو آپ کی جو کھڑائیں تھیں وہ میرے ہاتھ میں تھیں، بلکہ میری گود میں ہی تھیں پوری مجلس میں۔ جب بائک تشریف لے کے جانے لگے تو بڑی تیز بارش تھی۔ اب جب وہ کافی دیر تک مجھے دیکھتے رہے کہ میں نہیں موجود تھا، تو آپ نے عبدالجبار بھائی کو کہا کہ گاڑی نکال دو۔ جب گاڑی نکالی تو انہوں نے تو گاڑی نکال دی، یہ گاڑی میں بیٹھے تھے۔ اب میں پیچھے سے بھاگتا ہوا آیا، اب چونکہ ان کے پاؤں میں کھڑائے موجود نہیں تھے، جوتے موجود نہیں تھے، تو جیسے ہی میں نے گاڑی کا دروازہ کھولا اور میں نے پہلے تو خدمت پیش کی، میں نے کہا حضرت آپ تشریف لے کے آئے ہیں تو یہ میری طرف سے تحفہ ہے۔ تو پہلا جملہ انہوں نے کہا کہ مولوی میری کتنی قیمت لائی ہے، ذرا لفافہ سے کھول، کتنی قیمت لائی ہے تو میری۔ تو میں نے لفافہ اٹھا کے جیب میں ڈال لیا، تو میں نے کہا انہوں نے کہ میں جس کی مذہب میں آیا ہوں میں اس محمد سے ہی لیتا ہوں، مجھے کسی کے ٹکڑوں میں پلنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب سے ہم نے عالم پناہ کے در کے بھکاری بن گئے ہیں، ہم تو بادشاہ ہو گئے ہیں، میں تو کسی کی حاجت ہی نہیں۔ میں یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، میں نے جوتے پہنے تھے، میرے پانچے گندے تھے، میری شلوار گندی تھی، میرے جوتے کیچڑ سے بھرے ہوئے تھے، بارش بہت زیادہ تیز تھی۔ میں نے جیسے ہی آپ کے قدموں میں آپ کی کھڑائیں رکھی تو خدا کی عزت کی قسم میں نے دیکھا احمد شاہ صاحب بارسی کے پاؤں میں مٹی کا ایک ذرہ بھی موجود نہیں تھا، پاؤں سارے کے سارے صاف تھے۔ مجھے اس وقت پھر وہ دھیان آیا کہ فقیر اسے کہتے ہیں جو اتنا پاکیزہ ہو جائے کہ اس کے پاؤں بھی مٹی سے نہ بھرے۔ وہ ہستی تھی، اللہ نے یہ مقام عطا فرمایا تھا اپنے شہر کی محبت کی وجہ سے۔ اور جب یہ لوگ اللہ سے محبت کرتے ہیں اور اللہ سے چاہت کرتے ہیں تو حدیث پاک کے اندر آتا ہے جب اللہ کو کسی سے محبت ہوتی ہے، حضرت بایزید بستامی فرماتے ہیں جب میں منزل پہ پہنچا تو میں نے اس وقت مجھے پتا چلا کہ مجھے اللہ سے بعد میں محبت ہوئی تھی، اللہ کو مجھ سے پہلے محبت ہو گئی تھی۔ محبت دونوں عالم میں یہی جا کر پکار آئی، جسے خود یار نے چاہا اسی کو یاد یار آئی۔ تو کہتے ہیں کہ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جب اللہ کو کسی بندے سے محبت ہو جائے، کسی بھی بندے سے محبت ہو جائے، تو اللہ جبریل امین کو بلاتا ہے اور بلا کے کہتا ہے کہ مجھے فلاں بندے سے محبت ہو گئی ہے تو تم بھی اسے محبت کرو۔ محبت سے پڑھیے ذرا سبحان اللہ۔ مجھے گنج بخش سے محبت ہو گئی ہے، مجھے بری امام سے محبت ہو گئی ہے، مجھے شہباز قلندر سے محبت ہو گئی ہے، مجھے مہر علی سے محبت ہو گئی ہے، مجھے غوث جلی سے محبت ہو گئی ہے، مجھے وارث علی سے محبت ہو گئی ہے، تم بھی اس سے محبت کرو۔ جبریل امین ان سے محبت کرتے ہیں اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جبریل کہتے ہیں یا اللہ میں کیا کروں گا؟ کہا کہ مجھے اس سے محبت ہو گئی، مطلب جس کو میری محبت نصیب ہے وہ اس بات کی گارنٹی ہے کہ میں بھی اس سے محبت کرتا ہوں۔ مجھے اس سے محبت ہو گئی مطلب میرے محبوب کو بھی ہو گئی، میرے محبوبوں کو بھی ہو گئی، کل انبیاء کو بھی ہو گئی، جبریل تو بھی محبت کر۔ اب جبریل آسمان دنیا پہ ندا کرتا ہے، حدیث کے یہ الفاظ نہیں ہیں لیکن میں آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، اللہ کو فلاں سے محبت ہو گئی، فلاں کی الفاظ ہے۔ جبریل جا کے آسمان دنیا پہ ندا کرتا ہے اللہ کو دیوے والے وارث پاک سے محبت ہو گئی ہے، تم بھی اس سے محبت کرو۔ اب سارے کے سارے فرشتے محبت کرتے ہیں اس ولی اللہ سے، اس فقیر سے، اس درویش کامل سے، اور پھر وہ فرشتے زمین پر اترتے ہیں
और चेक करते हैं जिसके दिल का भांडा जितना साफ होना, जितना सुथरा हो, जितना निथरा हो, उसके दिल में उस वली की मोहब्बत को डाल दिया जाता है। हम जो मोहब्बत कर रहे हैं वो भी हमारी की हुई नहीं है, हम जो अमल कर रहे हैं वो भी हमारा किया हुआ नहीं है, ये भी खालिक की मर्जी है, ये भी मालिक की मर्जी है। और मौलाना रूम फरमाते हैं मसनवी के अंदर, एक जवान था वो पूरी रात अल्लाह हू अल्लाह हू अल्लाह हू करता रहता, सारी रात अल्लाह अल्लाह करता। तो शैतान आया और उसने आके उसको कहा, पूरी रात अल्लाह अल्लाह करते रहते हो तो कभी अल्लाह ने भी जवाब दिया इस बात का, लब्बैक कि या अब्दी मेरे बंदे मैं भी हाजिर हूँ। उसने कहा जी कोई नहीं, अल्लाह ने तो कभी जवाब नहीं दिया, तो फिर जिक्र करने का क्या फायदा, जब वो जवाब ही नहीं दे रहा, जाकिर का जवाब मजकूर का जिक्र हो रहा है, जाकिर कर रहा है और मजकूर जवाब ही ना दे तो फायदा क्या है। उसने जिक्र छोड़ दिया, सालों का जिक्र करने वाला जो पूरी रात जिक्र करने वाला था जिक्र तर्क कर दिया। अब जब जिक्र तर्क किया तो काफी अरसे के बाद वहां से एक वेश फकीर गुजरे, किसी ने कहा कि हजर इस्लाम गुजरे। जब वहां से गुजरे तो कहा मुझे इस फुलां जवान की अल्लाह की आवाज आती थी तो आप आवाज नहीं आती, तो क्या वजह है। तो दरवाजा खटखटा के अंदर गए तो उसको जाके कहा कि अल्लाह अल्लाह करते थे तो क्यों आप रुक गए हो। उसने वो जवाब नहीं देता, वो जवाब ही नहीं देता तो जिक्र करने का क्या फायदा है। उसने कहा बेटा तू बात ही नहीं समझा, इस मोहल्ले के कितने लोग हैं, कसरत से कितनी औरतें होंगी, कहा कसरत से, बच्चे कितने होंगे, कहा कसरत से, इतने लोगों में, इतने जवानों में, इतने बूढ़ों में अल्लाह ने सिर्फ तुझे मुंतखब किया रात के सन्नाटे में अल्लाह हू करने के लिए, भाई कोई तो वजह होगी। वो नहीं खड़ा हो सका, वो नहीं खड़ा हो सका, वो नहीं खड़ा हो सका, वो नहीं जा सका, वो नहीं अल्लाह अल्लाह कर सका, तू क्यों खड़ा हो गया, तेरा इसमें क्या कमाल है। अल्लाह अकबर कबीरा। उस वक्त उस बुजुर्ग ने कहा बेटा तेरा अल्लाह अल्लाह करना इस बात की जमानत है कि अल्लाह तुझे याद कर रहा है। हमारा किसी से मोहब्बत करना, किसी से इश्क करना अल्लाह वास्ते के लिए और अल्लाह के लिए जो ताल्लुक होता है, वजबत मोहब्बत लिल्मुतहाबी नफिया वल्मुतबादिरी नफिया वल्मुतजाविरी नफिया। अल्लाह फरमाता है जो मेरी मोहब्बत की खातिर, आप अल्लाह की मोहब्बत की खातिर सरकार आलम पना से मोहब्बत करते हैं ना, बोलिए यही वजह है ना। अल्लाह की मोहब्बत की खातिर आप अकमल शाह साहब से मोहब्बत करते हैं, अल्लाह की मोहब्बत की खातिर इज्जत शाह साहब से मोहब्बत करते हैं, अल्लाह की मोहब्बत की खातिर और उसके महबूब की खातिर आमा शाह साहब से मोहब्बत करते हैं। फरमाया जो मेरी मोहब्बत में किसी के पास बैठे, किसी पे खर्च करे, किसी को देखने के लिए जाए, जैसे हम यहां पे बैठे हैं देखने के लिए जाए, फरमाया मुझ पे वाजिब है कि मैं उसको अपनी मोहब्बत अता फरमाता हूं। और मैं बात खत्म कर रहा हूं, आपने ये हदीसे पाक सुनी होगी और बहुत मशहूर हदीसे पाक है, एक शख्स ने 99 कत्ल कर दिए, सबने सुन रखी है, 99 कत्ल किए। एक मौलाना साहब के पास चला गया, उसको जाकर कहा कि मैंने 99 कत्ल कर दिए तो अब क्या करो, मेरी माफी की गुंजाइश है। उसने कहा माफी की तो कोई गुंजाइश नहीं है, सिरे से कोई गुंजाइश नहीं है। तो उसने 100 कत्ल कर दिए, सेंचुरी पूरी कर दी। अब अकलम ने शायद फरमाया, अब उसका दिल था अल्लाह की बारगाह में झुकने का, तौबा करने का दिल था उसका, किसी तरीके से मैं अल्लाह तक पहुंचू। मुख्तसर कर रहा हूं, वो चल पड़ा। अब चलते चलते वो मर गया, वो अल्लाह की राह में जा रहा था, किसी फकीर दुर्वेश से मुलाकात हुई, बल्कि उससे मुलाकात हुई तो उसने कहा कि ये कैसे हो सकता है कि उसकी रहमत तेरे गुनाहों से कम हो जाए, वो तो बड़ा करीम है, वो बड़ा रहीम है, बड़ा गफूर बड़ा गफार है, तेरे 100 कत्ल किस चीज के, वो तो मालिक माफ करने भी आए, वो जो सारी जिंदगी गुनाह करती रही, सारी जिंदगी बदकारी करती रही, एक कुतिया को पानी पिला दिया, अल्लाह उसके गुनाहों को माफ फरमा देता है। बख्शने पे आए तो बख्श दे, पकड़ने पे आए तो पकड़ ले, मर्जी है मालिक जो हुआ, कादिर जो हुआ, कदीर जो हुआ। कहा कि फुलां बस्ती है वहां अल्लाह के नेक बंदे रहते हैं, वहां चले जाओ, वहां जाओ, उनके साथ इबादत रियाजत करो, उनके साथ उठो बैठो, उनकी सोहबत हासिल करो।
हर के खाहद हम नशीनी बाखुदा हूँ नशीनत दर हुजूर औलिया। मौलाना फरमाते हैं अगर तू अल्लाह की सोबत में बैठना चाहता है तो अल्लाह की सोबत तुझे कैसे नसीब होगी? कहा किसी इज्जत शाह के पास जाके बैठ जा, किसी वली अल्लाह के दरबार में जाके बैठ जा, तुझे अल्लाह की संगत नसीब हो जाएगी, अल्लाह की सोबत नसीब हो जाएगी। कहा वहां जाके अल्लाह अल्लाह कर, रस्ते में मर गया, रूह परवास कर गई, जन्नत ले जाने वाले फरिश्ते भी आ गए, जहन्नुम ले जाने वाले फरिश्ते, दोनों में झगड़ा हो गया, अल्लाह की बारगाह में पेश हो गए, एक कहता जन्नत में लेके जाएंगे, कहता जहन्नुम में लेके जाएंगे। अमर लिहाजी अंतबादनी व अमर लिहाजी अंतकर्रबनी, अल्लाह ने फरमाया कि वो देखो कि फासला कितना उसने तय किया है, उसने कितना फासला तय किया है। अगर तो फासला ज्यादा तय किया है उसने तो उसको जन्नत में ले जाओ, अगर कम फासला तय किया है तो जहन्नुम में ले जाओ। अब देखिए अल्लाह अपने बंदों की तरफ जाने पे कितनी लाज रखता है, अभी पहुंचा नहीं, सिर्फ निकला, नियत से निकला कि मैं फुला फकीरों के पास जाऊंगा, दुर्वेशों के पास जाऊंगा। अल्लाह ने हुक्म दिया कि वो जमीन जिस पे वो चल रहा था, फरमाया तू सारी की सारी फैल जा, अगली सुकड़ जा, फरिश्ते जन्नत में ले गए। यहां तक आप सबने सुना हुआ है, मैं आपको नतीजा अर्ज करना चाहता हूं। वो शख्स जो पिछली कौम का था, अल्लाह के वलियों के पास जाने का इरादा किया और चल पड़ा, अल्लाह ने कायनात का निजाम ही बदल दिया, जमीन फैला दी कि किसी तरीके से वह जन्नत में चला जाए और उसकी बख्शी हो जाए, अभी पहुंचा नहीं, अल्लाह ने उसको बख्श दिया। मुझे ये बताए जो पहुंचा नहीं, चला था सिर्फ, पहुंचा नहीं, अल्लाह उसके गुनाहों को माफ फरमा देता है, और जो यहां पहुंच गया है अल्लाह उसके कितने गुनाहों को माफ फरमाता होगा, अल्लाह उसको कितना अता फरमाता होगा। सिर्फ ये बात है कि सच्ची तलब के साथ अगर कोई आ जाए, सच्ची चाहत के साथ अगर कोई आ जाए। एक बुजुर्ग के पास बहुत सारे मुरीद मिलने के लिए आए, मिलते हैं लोग अपने शेख को मिलते हैं, कोई कदम बोसी करता, कोई दस्त बोसी करता, तो काफी वक्त गुजर गया। अब जब शाम हुई तो बुजुर्ग ने मुंह लटका लिया, अजीब सी अफसुर्दगी तारी है, तो उनके करीबी मुरीद था और बड़ा उनका दिलदादा मुरीद था, वो मुरीद भी था और मुराद भी था। वो कहने लगा हजरत इतने लोग आपसे मिलके गए तो आप परेशान क्यों है? तो जो है आप सब, ये मैं आज का खुलासा पेश करने लगा हूं आपको कि यहां आके करना क्या चाहिए, औलिया के पास करना क्या चाहिए, फुकरा के पास करना क्या चाहिए। तो उन्होंने कहा, उस बुजुर्ग ने कहा कि बेटा कोई भी मुझे मिलने नहीं आया, कोई भी मुझे मिलने, तवज्जो कीजिए, कोई भी मुझे मिलने के लिए नहीं आया। उन्होंने कहा हजरत आप 7 बजे के बैठे हैं, रात पेशाब होने वाली है, कई लोग आपसे मिले, कई लोगों ने कदम बोसी की, कई उन लोगों ने दस्त बोसी की, और आप कहते हैं कोई भी मुझे मिलने नहीं आया, ये क्या बात हुई? और मैं पुत्र जेड़ा भी आया और दुनिया मंगनी आया, किसी ने औलाद चाहिए नहीं थी, किसी को कारोबार चाहिए था, किसी ने इंग्लैंड जाना था, किसी का बच्चा बीमार था, किसी की बीवी बीमार थी, भाई मुझे तो कोई भी मिलने नहीं आया। जो भी आया अपने मतलब के लिए आया, जो भी आया अपने नफ्स के लिए आया, जो भी आया अपनी दुनिया के लिए आया, मुझे मिलने कोई नहीं आया। फरमाया खालिक की बारगाह में भी जब कोई शख्स पेश होता है और 5 वक्त नमाज अदा करता है तो रब उससे मुखातिब होकर कहता है यहां भी आया तो मुझे मिलने नहीं आया, काबे भी आया तो मुझे मिलने नहीं आया, मेरे महबूब की बारगाह में भी आया तो मुझे मिलने नहीं आया। अल्लाह के वलियों की बारगाह में जब जाया करे तो अल्लाह के वलियों से मिलने के लिए जाया, और फिर जो अल्लाह का हो जाता है सारी कायनात उसकी हो जाती है। अल्लाह हम सबको बुजुर्ग, तो जो शख्स अल्लाह के महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोबत और संगत हासिल करना चाहता है वो फुकरा की बारगाह की हाजिरी दिया करे, फुकरा के दर की हाजिरी दिया करे। ये वो लोग होते हैं जो हुजूरी वाले होते हैं, किसी को जिंदगी में एक बार ज्यारत होती है, किसी को हफ्ते में एक बार ज्यारत होती है, किसी को महीने में एक बार ज्यारत होती है, और कई ऐसे भी होते हैं
जो आंखें बंद करते हैं बाबूम को देखते हैं, आंखें खोलते हैं साहब के बाबा की ज़ियारत करते हैं। आप जिन फकीरों की बारगाह में हाजिर है, अगर आप बाअदब तरीके से जब आप हाजिर होंगे, सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत में हाजिर होंगे और अल्लाह की तलब में हाजिर होंगे, और ये तो करीम लोग होते हैं, करीम लोग होते हैं, ये किसी को खाली वापस नहीं भेजते, अपनी जनाब से अता फरमाते हैं। सिर्फ ये है कि हमें नजर नहीं आता, हमें नजर नहीं आता। एक बुजुर्ग फरमाया करते थे, बेटा कुछ लोग ईमान बिल गैब वाले भी होते हैं और वो ज्यादा हासिल करके चले जाते हैं, कुछ लोग देखना चाहते हैं, तो कईयों को नजर भी आ जाता है, कईयों को नहीं नजर आता, लेकिन ये क्या काम है कि मैं रूबरू है यार, ये काम है कि हम यहाँ पे बैठे, ये काम है कि यहाँ पे हम पेश हैं, और अल्लाह हमारी पेशी को हुजूरी में तब्दील करेगी। आज हम यहाँ पे हाजिर हैं, अल्लाह हम सबको सरकार आलम बना की बारगाह की बाद अब्बा नसीब हुजूरी वाली हाजिरी नसीब फरमाए, और वो शर्फ नसीब फरमाए कि हम अपनी आंखों से उनकी जियारत भी करें, कदम बोसी भी करें। और मकसद भी ये है, आशिक वही है जो माशूक तक साई हासिल करें, वही है जो महबूब तक पहुँच जाए, और इल्म वही है जो मालूम तक पहुँचा देता है। अल्लाह मुझे आप सबको अपने महबूबों में शामिल फरमाए, अपने खास बंदों की सोहबत और संगत नसीब फरमाए। हम सारे यहाँ पे हाजिर हैं, इस हाजिरी के दौरान हमसे जाहिर बात की कोई भी गलती कोताही सरजद हो, अल्लाह हम सबको माफ़ी अता फरमाए, और इस बारगाह की और सरकार आलम बना की बारगाह में हमेशा हुजूरी वाली हाजिरी नसीब फरमाए।